तो हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। आज की वीडियो होने वाली कपिंग थेरेपी के बारे में। एंड बहुत लोग जो जिम जाते हैं या फिर कोई भी स्पोर्ट्स फॉलो करते हैं तो वो भी कपिंग करा सकते हैं। उसका क्या क्या फ़ायदा होने वाला है वो भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा। एंड हमारे साथ अभी डॉक्टर अभिषेक सर, तो कपिंग साथ साथ कायरो सेशन भी रहेगा। तो सर जो भी हमारा बैक वैक पूरा खोल देंगे, हिप जॉइंट सब बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा कि क्या होता है कपिंग थेरेपी, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं। सो लेट्स गो। हाँ ब्रो, जान रहे तुम बैक बाइसेप्स मार के आए अभी क्लीन है। अच्छा हाँ, ब्रो ने। बैक और बाइसेप वर्कआउट करके मैं जस्ट जिम से आ रहे सामान अपना वहीं पे रखा है। और देख सकते हैं मेरा बैक बहुत टाइम से थोड़ा स्टिफ भी था। एंड स्टिफ होने का बहुत सारा रीज़न हो सकता है। पहला हो सकता है ओवर ट्रेनिंग भी हो रहा है आपका, एंड मैं बहुत टाइम से नहीं भी कराया हूँ, लास्ट 1 साल से नहीं कराया हूँ। दूसरा रीज़न हो सकता है कि आप मोबिलिटी आपका कम है। तीसरा रीज़न हो सकता है कि आप स्ट्रेचिंग नहीं कर रहे वर्कआउट के बाद, उसके वजह से भी आपका बैक स्टिफ हो सकता है। कपिंग 2 टाइप का होता है ना सर, एक ड्राई एक वेट। एक्चुअली में ड्राई और वेट दो तरह का होता है। उसमें एक जो ड्राई है उसमें आपका जो कपिंग का ओनली कपिंग का यूज़ होता है। कपिंग लगाने का बॉडी सारा सॉफ्ट हो जाता है, नर्व जो उससे खुल जाता है थोड़ा। और जब हम लोग हिजामा करते हैं, हिजामा में क्या होता है कि उसमें ब्लड निकाल देते हैं। वो जस्ट बोलते हैं गंदा जो खून है बाहर निकल जाना चाहिए। इससे कुछ बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं होता, फिर तो आके वहीं जम जाना है जब आपका क्लियर नहीं होगा तो। वेट कपिंग में वो रिस्क भी बहुत होता है ना कि सही से इनकेस कहीं सेप्टिक हो गया किसी हाँ। को, इन्फेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। इसमें तो कुछ है नहीं। वही ये तुम्हारा सर्वाइकल तो है, जिसके चलते सब पेन है। ठीक है, लूज रहेगा। पलटी हो जाना। ये स्टिफनेस एरिया है। हाँ, मॉर्निंग में तुमको बहुत ज़्यादा यहाँ में फील होता होगा, यहाँ स्टिफ है करके। उठने की थोड़ा देर तक ये भी टाइटनेस रहता है। मतलब जब जिम करने से पहले तुम्हारा जो बॉडी हल्का टाइट रहता है ना। हाँ, फिर बहुत देर वार्म करने से खोलते हैं। इवन शोल्डर भी है, और ये तो एरिया बहुत है। ठीक है, रिलैक्स रिलैक्स। ठीक है। ये जो हम लेके मैनिपुलेट करते हैं नीचे है ना, स्पाइनल कॉर्ड को नीचे की तरफ जा रहा है। ये तुम्हारा जो है डेस्क जॉब से ना थोड़ा सब पूरा बस। ये जो अभी हम जो करेंगे, अभी हमने बहुत जन को देखा कभी इस चीज को नहीं करते हुए। ये मेरा अपना एक ये है एक्सपीरियंस बेस पे ना सर। डिस्क को हम एक जगह सेट करते हैं इस तरह। ये करने से ये एक पॉइंट है। तो कैसा लग रहा सरन? तो सरन कैसा लग रहा है भाई? दर्द हो रहा। काफ में बहुत प्रॉब्लम है तुम्हारा। हाँ, काफ मारते नहीं तब भी बहुत टाइट है। उसी में स्ट्रेट रहना, लूज। इधर आ जाना उठ के। एल्बो पे कुछ करिए ना, एल्बो लेफ्ट वाला पेन होता है थोड़ा। एक रखने यहाँ पे लूज रखना। नीचे आ जाना, नीचे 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 नीचे।
नीचे आने तो थोड़ा सा लूज। हाँ एल्बो में फटा लूज। तो ये दोनों लॉक कर लेना। लूज। ओह ठीक है। ये अच्छा था लेकिन। हाँ अपना चेस्ट से तो देख सकते हो थोड़ा फुला हुआ पहले है। ऐसे तो लॉस था आगे बस। और ये जो चीज है ना, तुम्हारे जब वर्कआउट करने के बाद ना तुम लोग क्या होता है, बॉडी छोड़ते हो, हाँ। आराम से टाइट रहने का है। और इस स्पाइनल कोड को कभी भी देखो, तुम्हारे जो वर्कआउट जो करते हो ना, मतलब ये थोड़ा डेस्क जॉब जॉब, हाँ बस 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 दिखाइए उधर, दिखाइए शरण भाई। ये जो चीज है ना, ये जो चीज है यहाँ पे फुला हुआ है, ये पैड जो है निकला हुआ, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, नीचे बैठ जाओ। तुम्हारा सर्वाइकल बहुत ज्यादा है। कैसे ठीक करें सर? आ जाओ, इसके ऊपर लेट जाओ, एक बार लेट जाओ। छोड़ना। पेट के ऊपर हाथ रख लो। फिर मिलते हैं शरण भाई नेक्स्ट टाइम में। लगा कुछ? ये ना कुछ आया ना? ज्यादा लगता है। ये जब आया ना, Last ये time। अभी ये जो है तुम्हारा रिलीज होना है, ये अंदर की तरफ जा रहा है, ठीक है। ये जो देखो अभी थोड़ा बाहर है। जूम आउट कर दो ना। भाई देख सकते हैं ये शरण भाई के लग गए हैं कप। कब लगना चालू हो? डॉक्टर एनिमो। सर ऐसे कितना फ्रीक्वेंटली कराना चाहिए? ये एक्चुअल में मंथ में, जैसे जो जिम वगैरह करते हैं ना, उनको मंथ में एटलीस्ट 2 बार करना चाहिए। बॉडी क्या है कि स्टिफ हो जाता है तुम्हारा जिम करने पे। ये और अभी बॉल पर देखो कपिंग का मतलब कप का साइज भी डिफरेंट डिफरेंट रहता है। हाँ हाँ, छोटा, इसलिए स्पाइनल कोड के क्लोज जो रहता है उसको छोटा डालना चाहिए, उससे क्लोज होता है। फिर साइड में आस्ते से बड़ा डालना चाहिए। ये घूमते रहता है। अभी लग रहा है पूरा बैक खिंचा रखा एकदम पेन भी निचोड़ होगा? रहा है। पेन हो रहा है। जलन जैसा पेन होगा। पर अभी निचोड़ रहा पूरा बैक। बस 5 मिनट। और यदि पेन यदि सब में खत्म यदि हो जाता है तो 5 मिनट का भी दरकार नहीं है, ठीक है। बता दीजिए सर ये यहाँ पे इसको, यहाँ पे स्टिफनेस एंड पेन है, ये है एनी टाइम टाइटनेस रहेगा यहाँ पे, ठीक है ना। ये सब जो डार्क हो गया यहाँ पे, इनको प्रॉब्लम है, ठीक है। धीरे धीरे और करते करते बेटर हो जाएगा। मतलब जब वहाँ- रिलीज हो जाएंगे ना, हाँ। तो ऑटोमेटिक है तुम्हारा सारा कुछ, ठीक है ना। ये जो आ रहे हैं ना शोल्डर से। ये सब जगह पे इसको पेन आना है, ये जो दिख रहा है। पकड़े वहाँ पे सही एकदम एग्जैक्ट पॉइंट पे पकड़े। यहाँ पे पेन होता है, यहाँ से फिर आएगा ये यहाँ पे जॉइंट्स में वो पेन इसकी वजह से आएगा। है। हाँ, इवन ये है, ये जो एरिया है ना, हाँ ठीक है। प्लस ये देखो, ये जो ये सब एरिया जो है जहाँ पकड़ेंगे ना वो पेन आना ही है। ये सब जगह तुम्हारा जो है, जब तक ये नहीं खुलेगा सर्वाइकल, इसके लिए एक आदमी को कोई भी चीज अपने आप को फिट होने के लिए कम से कम 10 दिन जो है ना परमानेंट एकदम होना चाहिए, रेगुलर वे में ट्रीटमेंट होना चाहिए। तब वो नर्व में लूजनेस आएगा, वहाँ जो स्पाइन से कंप्रेशन है वो रिलीज होगा और उसका बॉडी लगेगा तुम्हारे अंडर में। एक दिन में बिल्डिंग नहीं बनता, धीरे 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 मेहनत करके बनता है। ठीक है, ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने मिला होगा। एंड आप भी जरूर ट्राई कर सकते हो ये कपिंग। ड्राई कपिंग करना है वेट कपिंग, वो आपका प्रेफरेंस रहेगा। हम तो ड्राई कपिंग सजेस्ट करेंगे। वेरी मच थैंकफुल टू अभिषेक सर। एंड थैंक यू। अगर आपको भी इनसे करवाना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर दे दूंगा। जो जमशेदपुर से बस जमशेदपुर वाले इनको पिंग करें, बाकी ना करें, क्योंकि वो आउट ऑफ स्टेशन नहीं कर पाएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, कमेंट करना आपको कैसा लगा एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू। थैंक यू।